મળશે પાઠની સમજૂતીના વિડીયો જેમ કે ગણિત છે એ જય પરેશ સરે સરસ મજાનું સામાજિક વિજ્ઞાન ભણાવ્યું છે ધારા મેડમે સરસ મજાનું ગુજરાતી ભણાવેલું છે બરાબર ફેનિલ સરે સાયન્સ ભણાવેલું છે તો બધા જ વિષયના વિડીયો તમને ફ્રીમાં મળશે ખ્યાલ આવે છે હા તો તમારા મિત્રો દોસ્તોને જાણ કરજો બીજું સ્વાધ્યાય પોથી સ્વ પોથી બરાબર એકમ કસોટી આ બધા જ વિડીયો પરીક્ષાના પેપરો આ બધા જ વિડીયો ફ્રીમાં મળશે ક્યાંથી મળશે હું તમને આગળ જણાવું તો ચાલો જોઈએ પ્રશ્ન એક નિર્દેશિત વિષય કે બારે મેં પત્ર લખીએ આપને કી હુઈ અપની યાત્રા યા આપને કીએ હુઈ પ્રવાસ કા વર્ણન કરતે હુઈ અપને મિત્ર કો પત્ર લખીએ તો તમારે પત્ર લખવાનો છે रमेश पुरोहित चार आकाश गंगा डेरी रोड राजकोट सत्ताईस बार बेहजार तेरह प्रिय मित्र हितेश जय हिंद लेटेस्ट तुम्हारा पत्र तीन दिन पहले आया था लेकिन मैं कन्याकुमारी के प्रवास में था और कल ही लौटा हूं तुम्हारा पत्र तीन दिन पहले आया था क्यों मित्रों चलो कन्याकुमारी भारत का प्रसिद्ध तीर्थ स्थान है यह तमिलनाडु राज्य में भारत के एकदम दक्षिणी सिरे पर स्थित है हम दादर मद्रास एक्सप्रेस ट्रेन से चेन्नई पहुंचे हम वहां के मीनाक्षी होटल में ठहरे वहां दिसंबर महीने से ही काफी ठंड पड़ने लगती है दूसरे दिन हम एस बस द्वारा कन्याकुमारी की ओर चल पड़े सारा मार्ग नारियल के वृक्षों से भरा हुआ है हरियाली देखकर मन झूम उठता है कन्याकुमारी एक छोटा सा कस्बा है हमने शाम के समय समुद्र तट पर भारी भीड़ देखी लोग वहाँ का सूर्यास्त देखने के लिए एकत्र हुए थे सूर्य का वैसा भव्य रूप मैंने पहले कहीं नहीं देखा अगले दिन कन्याकुमारी का प्राचीन मंदिर और विवेकानंद शिला स्मारक देखा विवेकानंद की सुंदर मूर्ति दर्शनीय है हमने कन्याकुमारी के बाजार से शंख और शिपो से बनी हुई कुछ वस्तुएं और एल्बम खरीदे कुछ चित्र में तुम्हें भेज रहा हूँ शेष कुशल है अपने माता पिता से मेरा प्रणाम कहना तुम्हारा मित्र વિનય વિદ્યાર્થી મિત્રો આ તમામ વિષયના વિડીયો પ્લે સ્ટોર દોસ્તોને શેર કરી શકો છો કારણ કે બે લાખ થી પણ વધુ વિદ્યાર્થી મિત્રો આ એપ્લિકેશનનો યુઝ કરે છે બરાબર એટલે તમારા જો તમને સો કે પ્લસ બતાવતું હશે હવે સીધા પાંચસો કે પ્લસ બતાવશે બરાબર હા લાખ થી સીધા પાંચ લાખ જ બતાવે ખ્યાલ આવી ગયો એટલા માટે તો બે લાખ યુઝ કરી રહ્યા છે તો તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને ખાસ શેર કરો જાણ કરો કે ભાઈ એ પણ આ એપ્લિકેશન યુઝ કરે મોબાઈલ નંબર નાખો સેન્ડ ઓટીપી બીજું કશું નથી નાખવાનું ખાલી મોબાઈલ નંબર એક જ એટલે આ રીતનું પેજ ખુલે એક્ઝામ પેપરમાં તમને આ વિડીયો મળી જશે એક્ઝામ પેપરની અંદર આપણે એક્ઝામ પેપરની અંદર તમને પેપરો મળશે ધોરણ ત્રણ થી બારમાં જશે ત્રણ થી બાર ના શું મળશે તમને વિદ્યાર્થી મિત્રો

જોઈ શકશો તમારા મિત્રો પણ તમે શેર કરી શકશો અને જાણ કરી શકશો ખ્યાલ આવે છે ચાલો આગળ વધીએ બીમારી કે કે કારણ અવકાશ લીએ કક્ષા શિક્ષક કો પત્ર તો પચીસ આશા સદન મહાત્મા ગાંધી માર્ગ રાજકોટ અઠાઈ અગિયાર બે હજાર ત્રેસ આદરણીય ગુરુવર કક્ષા આઠ કલ શામ મુજબ જોર કી ઠંડ લગકર બુખાર આ ગયા ડોક્ટર કો દિખાયા उन्होंने बताया कि यह मलेरिया बुखार है और इसका कुछ दिन तक ठीक ढंग से उपचार करना होगा स्वस्थ होने में कम से कम एक सप्ताह तो लग ही जाएगा। आपसे प्रार्थना है कि मुझे एक सप्ताह का अवकाश प्रदान करें। इस बीच मेरी पढ़ाई का जो नुकसान होगा मैं स्वस्थ होते ही उसकी पूर्ति कर लूंगा आपका आज्ञाकारी शिष्य महिपाल रांदेरिया कक्षा आठ ब अपने स्कूल की किसी समस्या के बारे में प्रधान आचार्य को पत्र लिखे प्रधान आचार्य प्रिंसिपल तो श्रीमान प्रधान आचार्य सरदार विद्या मंदिर नडिया पंद्रह दस हजार तेईस विषय विद्यालय के पुस्तकालय में विज्ञान और वैज्ञानिकों के संबंधी पुस्तकें न होना आदरणीय गुरु जी सविनय निवेदन है कि हमारे विद्यालय के पुस्तकालय में साहित्य की पुस्तकों मुंखी भरमार है एक एक लेखक की कई कई पुस्तकें हैं इन पुस्तकों में कविता कहानी और उपन्यास आदि रचनाएं हैं परंतु विज्ञान के संबंधित पुस्तकें नहीं है वैज्ञानिकों की जितनी सब, जीवनी संबंधी पुस्तक तो एक भी नहीं है इसी पुस्तकें पढ़ने से बहुत प्रेरणा मिलती है वैज्ञानिकों के अनुभव विज्ञान के प्रति रुचि जगाते हैं पुस्तकालय में इनका अभाव बहुत खटकता है आशा है आप इस अभाव की पूर्ति पर ध्यान देंगे आपका आज्ञाकारी शिष्य सुधीर कापड़िया कक्षा आठ सोचिए और लिखिए अगर तुम्हें मोबाइल फोन पर अपने मित्र को एस एम एस द्वारा बधाई संदेश भेजना है तो क्या लिखोगे मेरे प्यारे रामू आंतरविद्यालय वक्तित्व स्पर्धा में प्रथम आने पर ढेर सारी बधाइयाँ अपनी ओर से मैं टाइटन घड़ी भेज रहा हूँ अब तो पार्टी में ही मिलेंगे अभिनंदन तुम्हारा ही निखिल तुमने इस बार छुट्टियों में क्या क्या, क्या किया या अपने मित्र को कंप्यूटर पर ईमेल द्वारा बताना हो तो क्या लिखोगे तो जवाब मित्रों प्रेम कुंज स्टेशन रोड अहमदाबाद 20 नवंबर 2023 प्रिय अविनाश इस बार हमने छुट्टियां अहमदाबाद में ही बिताने का निर्णय किया था इसलिए मुझे इस अवकाश का उचित ढंग से उपयोग करना था मैं नित्य प्रातः काल व्यायामशाला जाता था वहां तरह तरह के व्यायाम के साथ साथ योग का भी अभ्यास करता था दोपहर को भोजन के बाद कुछ समय दूरदर्शन देखता था अपराहन में साइकिल पर बैठकर में कंप्यूटर क्लास में जाता जाता था। था था। शाम को वहीं से हमारी दुकान पर जाता था और बजे पिताजी के साथ घर लौटता रात को दूरदर्शन देखता था या बहन के साथ कैरम या चेस खेलता था इस तरह छुट्टी के दिन कब बीत गए उसका पता ही न चला तुम्हारा मित्र सौरभ प्रश्न तीन दिए गए प्रशांत सन की आ, की आ, की आ, के प्रशंसकिय प्रशंसकिय शब्दों के आधार पर वाक्य बनाइए अधीक्षक शर्मा जी कई वर्षों तक रेडियो के समाचार विभाग के अधीक्षक रहे प्रभारी उसने सूचना विभाग के प्रभारी का पद संभाला आयकर आयकर छिपाना अपराध है प्रशासन पूर्व सूचना मिलने पर भी प्रशासन ने कोई सक्रियता नहीं कोई सक्रियता नहीं दिखाई डायरी के रूप में लिखिए किसी एक पूरे दिन के अपने अनुभव का विवरण अहमदाबाद छोड़ अक्टूबर 2023 कल सोलह अक्टूबर थी नवरात्रि का पहला दिन एक तरफ मन में उमंग और दूसरी तरफ चिंता थी उमंग इस बात की थी कि डांडिया रास देखने खेलने को मिलेगा वाद्यों की मधुर धुने कानों में रस धोलेंगी चिंता इस बात की थी कि कुछ ही दिनों में प्रथम सत्र की परीक्षाएं होने वाली थी पहला प्रश्न पत्र अंग्रेजी का था पता नहीं इस विषय के प्रति मुझे क्यों अरुचि थी थोड़ी तैयारी की थी पर बहुत काम बाकी था चिंता न कर क्या सब कुछ अंबा मैंने पर छोड़ दिया चिंता न कर क्या सब कुछ अंबा मैया पर छोड़कर निश्चित हो गया चलो वार्षिक उत्सव में सर्वश्रेष्ठ वक्ता का पुरस्कार मिलने का आपका अनुभव मुंबई बार जनवरी 2024 हमारे विद्यालय का इस वर्ष का वार्षिकोत्सव मेरे लिए एक सुनहरी यादगार घटना बन गया है, गन गया है, में जो है। उत्सव तो तो का भी आयोजन था विषय था विज्ञान साप या वरदान बराबर विज्ञान है सापरदान तो विषय पर स्पर्धा का अंतिम वक्ता मैं था लेकिन मुझे प्रथम पुरस्कार मिला मित्र हैरान थे कि यह बहुत कम बोलने वाला आज इतना धड़ाधड़ कैसे बोल रहा है सचमुच उस समय मेरी वाणी पर सरस्वती विराजमान हो गई थी शाम को पिताजी घर लौटे तो बहुत खुश थे उन्होंने अदालत में प्रतिवादी के वकील को अपनी दलीलों से परास्त कर दिया था सचमुच आज का दिन तो हमारे लिए सरस्वती का दिन ही था अपने जीवन का कोई सुखद अनुभव सूरत सत्तर नवंबर दो आज का दिन तो सचमुच अविस्मरणीय रहा दिवाली के मेले में जाने के लिए माँ ने बीस रुपये दिए थे अब इस छोटी सी रकम में क्या मेले का आनंद लिया जा सकता है? इसमें तो बस के लिए किराए के लिए ही थे मैं मेले में जाने के लिए निकल ही रहा था कि मेरे मामा जी आ गए वे बोले मेला देखे तो मुझे भी बरसों हो गए चलो मैं भी आज मेले का आनंद ले लू मैं मामा जी की बाइक पर सवार हुआ और फटफट -फट करती हुई उनकी बाइक सड़क पर हवा से बातें करने लगी मेले में हमने खूब आनंद किया समोसे खाए लस्सी पी गुलाब जामुन का स्वाद लिया फोटो खिंचवाई निशानेबाजी में इनाम जीता और चरखी पर बैठे हाथी की सवारी का भी आनंद लिया इतना सब आनंद लेने के बावजूद मेरे बीस रुपये जैसे के तैसे जेब में पड़े रहे मेले में घूमने का वह सुखद अनुभव शायद ही कभी भूल पाओ इसका श्रेय मामा जी को है તો આ સાથે મિત્રો સરસ મજાનું સોલ્યુશન અહીંયા પૂર્ણ થયું છે તમે વોટ્સએપ ટેલિગ્રામ ફેસબુક ઇન્સ્ટાગ્રામમાં જોઈન થઈ શકો છો તમારા મિત્રો દોસ્તોને શેર કરી શકો છો બરાબર તો અહીંયા સુધી રાખીએ અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત